बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। वेलकम टू माई चैनल कुकिंग विद अनीका। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी मटन कलेजी और दिल की रेसिपी। इसका सालन हम कैसे बना सकते हैं। पहले भी आप लोगों के साथ मैंने ये रेसिपी शेयर की हुई है, आज कुछ नए तरीके से शेयर करूंगी। तो चलिए शुरू करते हैं रेसिपी। जी, तो सबसे पहले हमने जो कलेजी है इसे अच्छी तरह साफ़ करना है। पहले हम इसमें डालेंगे पानी और 2 चम्मच हम इसमें सिरके के डाल देंगे ताकि इसकी जो स्मेल वगैरह है वो ख़त्म हो जाए। इसको तकरीबन आधे घंटे के लिए हम रखेंगे। पहले भी आपसे मैं ये शेयर कर चुकी हूँ, लेकिन पहले मैंने आपको बताया था कि इसको लहसुन के साथ इसकी स्मेल कैसे ख़त्म करते हैं। अब हम सिरके से बताते हैं कि इसकी स्मेल कैसे ख़त्म होगी। इसको आधे घंटे के लिए हम ढक के रख देंगे। जी, तो कलेजी को भिगोए हुए तकरीबन आधे घंटे से ज़्यादा का टाइम हो गया है। ये देखें, इस तरह इसका जो छिलका है ये भी उतरना शुरू हो गया है और जो इसमें ब्लड वगैरह था और जितने भी ये ज़रे वगैरह थे वो निकल चुके हैं। अब हम इसको साफ़ करेंगे अच्छी तरह और फिर इसकी कटिंग करेंगे। हाँ जी, अब हम इसकी कर लेंगे कटिंग। इस तरह से छोटे छोटे पीस बना लेंगे। जी, दिल और कलेजी जो है मैंने अच्छी तरह धो के इनकी कटिंग कर ली है। अब हम इसमें ऐड करेंगे प्याज, थोड़ी सी इसमें हरी प्याज भी है। उसके बाद इसमें जाएगा टमाटर और कटी हुई हरी मिर्च और 1 चम्मच इसमें भर के जाएगा अदरक लहसुन का पेस्ट। साथ ही हम इसमें डाल देंगे नमक। नमक आपने अपने टेस्ट के मुताबिक डालना है और थोड़ी सी इसमें जाएगी हल्दी। 1 गिलास पानी जो है वो डाल के हमें इसको पकने के लिए छोड़ देना। ज़्यादा पानी नहीं डालना क्योंकि कलेजी जो है वो पानी छोड़ती है। पहले जो फ्लेम हम हाई रखेंगे उसके बाद मीडियम कर देंगे। लें जी, पानी जो है वो खुश्क होना शुरू हो गया है। तकरीबन 10 मिनट के लिए मैंने इसे पकाया है। ज़्यादा नहीं पकाना क्योंकि जो ओवर कुक करने से कलेजी है वो सख्त हो जाती है और फिर ये पानी देखें बिल्कुल थोड़ा सा रह गया है। अब हम इसमें जो है मसाले हैं वो डालते हैं। थोड़ा सा हम इसमें डालेंगे धनिया पाउडर और 1.5 चम्मच मैं इसमें डालूँगी लाल मिर्च की। साथ ही हम इसमें डाल देंगे ऑयल। इलायची पाउडर वगैरह आप अगर इसमें डालना चाहते हैं तो डाल लें, वरना वैसे मैंने इसकी स्मेल जो है वो ख़त्म कर दी है। अब बिल्कुल भी स्मेल नहीं आएगी। आप इसी तरीके से इसको धो के फिर बनाएं। अब हम इसको भूनते जाएंगे। एक कलेजी को पकाते वक्त आपने इसको धोने का ख्याल रखना है और दूसरा फिर इसको भूनते हुए। आंच जो है हम तेज़ कर देंगे और तेज़ आंच पे हम इसे भूनेंगे। नहीं जी, ऑयल जो है वो ऊपर आना शुरू हो गया है। कलेजी जो है हमारी अच्छे से भुन गई है। अब हम इसमें आंच जो है वो बिल्कुल बंद कर देते हैं और एंड पे हम इसमें डालेंगे हरा धनिया और गरम मसाला। कलेजी जो है वो हमारी तैयार है। मैं आपको डिश आउट करके फाइनल लुक इसकी दिखाती हूँ। जी, तो मैंने कलेजी को जो है वो डिश आउट कर लिया है। ये देखें, ये देखने में जितने मज़े की लग रही है, खाने में भी उतने मज़े की है। आप लोग इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और जैसे जैसे मैंने बताया आप वैसे ही इसे धोइएगा तो ये स्मेल नहीं आएगी इसमें से। तो वीडियो को लाइक किया करें, सब्सक्राइब किया करें चैनल को। नेक्स्ट वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज़।